شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان لقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. اس کا ترجمہ ہے ہم نے لقمان کو حکمت دی, حکمت wisdom دانائی اچھے اور برے میں, اور تو فارم لیا سے اب تک ریٹرن نہیں آئے, اس میں کل چلا کون سا جو لیا. تو ایک اعلان ہمارے ساتھ ہے کہ اعتکاف کا فارم جو عورتیں لیے ہیں وہ ابھی تک واپس نہیں کیے ہیں, تو کل تک واپس کر دیں, اس لیے کہ کل فائنل کرنا ہے. تو جو جو لوگ بھی فارم لیے ہیں اتنا جلدی ہو سکے فل اپ کر کے بھر کے اسے واپس کر دیں, یہ اچھا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے یقیناً لقمان کو حکمت دی. ایک سوال ہمارے ساتھ ہے کہ کیا لقمان اللہ کے نبی یا رسول تھے؟ لقمان اللہ کے نبی یا رسول تھے؟ قرآن میں نام ہے نا, لقمان کا نام قرآن میں ہے, اپنے بیٹے کو کیا نصیحت کرے وہ بھی ہے. تو لقمان نہ تو اللہ کے نبی تھے نہ ہی رسول تھے, لیکن وہ ایک دانا تھے, حکیم تھے, بہت وائز یعنی بہت عقل مند انسان تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی بات کو ذکر کیا. خود اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے لقمان کو حکمت دی. یہ سب سے بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی نبوت اور رسالت کے بعد جو انسانوں کو عطا ہوتی ہے, کہ یہ نیکی اور بدی میں فرق کرنے کی طاقت, کیا اچھا کیا خراب, یہ جو عقل انسان اللہ تعالیٰ انسان کو عطا کرتے ہیں, تو یہ بہت اللہ تعالیٰ کی بڑی دولت ہے. پھر آگے اللہ نے کہا انشکر للہ, کہ تو اللہ کا شکر کر, اللہ نے جو حکمت تجھے دی ہے اس پر تو اللہ کا شکر کر. اللہ نے جو صحت دی, جو مال دیا, جو بیوی بچے دیے, اس پر کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کا شکر کرنا چاہیے. اور ہر شکر کرنے والا اپنے فائدے کے لیے شکر کرتا ہے. اب اگر آپ شکر کرتے ہیں تو اس میں فائدہ کس کا ہے؟ آپ کا ہے, اللہ تعالیٰ کا نہیں. وَمَنْ يَشْكُرْ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرْ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. اور جو بھی ناشکری کرے وہ جان لے کہ اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے, اللہ کو تمہارے شکریہ کی ضرورت نہیں. بہت سارے لوگ رہتے ہیں دو رکعت نماز پڑھ ڈالے تو آہ میں کیا کی بڑا احسان کر رہا ہوں. آپ نمازیں پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, صدقہ و خیرات کرتے ہیں, اس کا فائدہ آپ کو ہو, اللہ تعالیٰ کو اس کی ضرورت نہیں. اللہ نے کہا اللہ اس سے بے نیاز ہے. غنی حمید, اللہ سبحانہ و تعالیٰ تعریفوں والا. اس کی تفسیر میں لکھتے ہیں لقمان اللہ کے ایک نیک بندے تھے, نبی یا رسول تو نہیں تھے, نیک بندے تھے. ان کو اللہ تعالیٰ نے عقل, فہم, بصیرت عطا کی تھی, دینی بصیرت عطا کی تھی. دینی بصیرت کا معنی ہے کچھ لوگ ہوتے ہیں حالات کو سمجھ جاتے ہیں, بہت سارے چیزیں ہم کو نہیں معلوم ہوتے. کچھ لوگ ہوتے ہیں اس کا ریفلیکٹ کیا ہوگا, اس کا نتیجہ کیا ہوگا, وہ لوگ دور رس نگاہوں سے سمجھتے ہیں. اللہ نے وہ چیز عطا کی تھی. تو لقمان سے کسی نے پوچھا, سنو بیٹا, لقمان سے کسی نے پوچھا آپ کو یہ جو فہم اور شعور حاصل ہوا ہے کیسا ملا, اتنے عقل والے کیسے ہوئے تمہیں؟ تو لقمان نے جواب دیا راست بازی سے. راست بازی کا معنی ہے ہر معاملے میں پرفیکٹ ہیں.
यानी जरलोर थे, आधे तीतर आधे बटेर के सर। इन्हें बुलाया तो इसके साथ भी चल जाते, उन्हें बुलाया तो वैसा नहीं रहना। आदमी हमेशा क्या रहना, स्ट्राइट फॉरवर्ड, क्या बोले उसे, एक ही बात, ये सच है सच है, ये गलत है नहीं। उनके मुलाहजे में बोल डाला, उन्होंने नाराज होंगे बिल्कुल, मैं ऐसा बोल डाला, चेहरे देखो आदम्या के पीछे, आदम्या को खुश करने जाने। जो आदमी बसीरत वाला होता हमेशा क्या बोलता, ये बात हक है, चाहे इसके लिए मेरी जान भी चली जाए, जो हक है हक है, कहता हूँ वही बात, समझता हूँ जिसे हक। मैं जहर हिलाहिल को कभी कह न सका कंद, यानी जहर को हम हलवा बिल्कुल नहीं बोलते, कहता हूँ वही बात, समझता हूँ जिसे हक। मैं जहर को कभी हलवा बोलूँ नहीं बोल सकता, जहर को जहर ही बोलूँगा और हलवे को हलवा ही बोलूँगा। तो कहते हैं अमानत की इख्तियार करने, अल्लाह ने मुझे ये अकल क्यों दी, मैं अमानतदार हूँ और साथ साथ बेफायदा बातों से बचता हूँ। बेफायदा बातें जिसमें फ़ायदा नहीं, दुनिया के बातें बकवास, उसमें सब हम जाना। और तीसरी चीज़ जैसे उन्होंने कहा खामोशी, हाँ खामोशी बहुत अच्छी है चीज़ है, इसलिए कि अरबी में एक शायर बोलता, तामर्द सुखुन न गुफ्त बाशक, आयबो हुनर न हुफ्त बाशक, समझ के मैं आएगी। इसे बोलते फारसी, क्या बोलते हैं लैंग्वेज, फारसी। पहले फारसी पढ़ते भी थे पढ़ाते भी थे, पूरे इंडिया में फारसी चलती थी, अब फारसी नहीं है, कोई समझने वाला भी नहीं, बोले तुम्हें क्या ही दीवाने बात बोलते हो, लैंग्वेज ख़त्म हो। उसमें क्या बोलता उन्हें, तामर्द सुखुन न गुफ्ता बाशक, एक आदमी अच्छे कपड़े पहले बैठा, सूट बूट डालक, अच्छा रैबान का ग्लास लगा लग, हाँ अभी क्या क्या लगाना सब लगा लग बैठा, उसके बाद वो कवरे कर भी बैठा, मुंह नहीं खोले तक मालूम हुआ नहीं उन्हें ऊ में की अच्छा की बोलो, मुंह नहीं खोले तक क्या नहीं मालूम होगा उन्हें ऊ में की अच्छा तो मालूम नहीं हुआ, मुंह खोल रहा तो क्या होना, अरे ऊ में रही है इतना अच्छा ड्रेस पर लग बैठा, मुंह नहीं खोला तो क्या था, सेफ रह जाता था, मुंह खोलने से क्या हो गया, इन्हें ऊ में गूंगा बोल को मालूम हुआ। वो जो शेर में बोले से, तामर्द सुखुन न गुफ्ता बाशत, जब तक आदमी मुंह खोलता नहीं है, आयब वो हुनर न गुफ्ता बाशत, उसका आयब भी छुप को रहता, उसका हुनर भी क्या रहता, छुप को रहता। इसको वास्ते वैसी बात बोलना जो आपके लिए अच्छा रहना, चुप के बकले को रखो, अरे इन्हें बकुर इन्हें कर, उन्हें मुंह खोला तो लॉ भाग जाते, अरे इन्हें बकते रहता वो, तो उसका ऐसे ज़्यादा बात नहीं करना। जहाँ ज़रूरत पड़े कहो तो ऐसे कहो, कोई ना कहे चुप, तुम्हें जबान खोले तो लोग सुनने के वास्ते तड़पना, अच्छा इन्हों बोले तो क्या तुम अच्छा बोलेंगे सुनेंगे, तो इसके वास्ते उन्होंने क्या बोले, खामोशी। एक वाक़ा उन्होंने जिक्र करे, क्या बोलते हैं, लुकमान किसी आदमी के पास काम करते थे, अच्छा सुनो बेटा मैं बोलता हूँ सब तुम्हारे वास्ते, तुम्हें सुनना से मेरी बात नहीं, कैसे ठीक सामने इधर आ जाओ, तुम्हें कितना नज़दीक बैठेंगे अल्लाह की उतनी रहमत होनी, कितना दूर बैठेंगे उतना दूर चल जाएंगे, नहीं आ जाओ ये खाली जगह पर। अच्छा एक छोटा वाक़या बोल दो, क्या वाक़या बोलते हैं, लुकमान के जो बेटे, लुकमान किसी आदमी के नौकर थे, तो उनके यजमान क्या बोले, लुकमान ऐसा करो एक बकरी ज़बह करो, तो नौकर हैं बकरी ज़बह करे, बकरी ज़बह करने के बाद क्या बोले, ये बकरी का जो सबसे मज़ेदार और अच्छा जो आइटम है वो ले को, तो उन्होंने क्या करें, उसका बकरी का हॉट और ठंग ज़बान जीप दो चीज़ ले लगा, लाख बोले यजमान ये दो चीज़ें बड़े मज़े के रहते हैं, बड़े अच्छे चीज़ें हैं, बहुत अच्छी चीज़ें। उसके बाद ज़रे दिन के बाद फिर ऐसा बोले, बोल के बोले कि बकरी में सबसे ख़राब जो दो पार्ट है वो ले लगा, तब भी क्या करें उन्होंने हार्ट भी वो दो चीज़ें ले लगा, तो उन्हें बोलता तो की बात, चंद दिन पहले बोला तो भी अच्छे चीज़ें लाओगे तो ये दो ले लगा, अब ख़राब चीज़ें लाओगे तो भी ये दो चीज़ें ले लेगा,
तो लुकमान क्या बोले, नहीं यजमान, दिल और जबान ये दोनों अगर सही हैं तो ये सबसे बेहतर है, अगर ये बिगड़ जाए तो इनसे बेहतर बदतर कोई चीज़ नहीं। तो हमारी बॉडी में जो चीज़ है हमारी जबान है, ये जबान अच्छी है, हमारा दिल अच्छा है, पूरी बॉडी अच्छी है, अगर ये दोनों बिगड़ जाते हैं तो इनसे बदतरीन चीज़ कौन सी भी नहीं है। दिल में कदूरतें बॉक्स अदावतें आ जाती हैं, उसी का जिक्र इसमें किया है। उसके बाद एक चीज़ अल्लाह ताला ने कहा कि हमने लुकमान से कहा कि वो अल्लाह का शुक्र करे। शुक्र अल्लाह ताला की नेमतों पर हम्द व तना करना, अल्लाह जो नेमतें दिया है उस पर अल्लाह ताला की हम्द व तना करना, उसके अहकाम की फरमा बरदारी करना, अल्लाह ताला की जो जो अहकाम हैं उसकी फरमा बरदारी करना, ये सारी चीज़ें इसमें शामिल हैं। उसके बाद कुरान मजीद की आयत हमारे सामने हैं, وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ। देखा आपने, पहली नसीहत जो लुकमान अलैहिस्सलाम अपने बेटे को कर रहे हैं क्या है, तौहीद का हुक्म दे रहे हैं, शिर्क से बचने की बात कर रहे हैं कि बोले कि बेटा ऐसा है कि शिर्क से बचो। पहली नसीहत अपने बेटे को कर रहे हैं कि शिर्क से वो अपना बेटा बचे, क्या यईदो, और याद करो उस वक्त जब लुकमान ने अपने बेटे को नसीहत की तो सबसे पहली चीज़ बच्चे के दिल में यही बिठाना चाहिए कि बच्चा शिर्क से बचे। आज हमारे नौजवान बच्चे वो मुजावरा को सूफिया को, इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह के ज़माने में सूफिया क्या करते थे, गले में लोहे का तोक डालते थे, रिंग। आज किसी मुजावर को देखेंगे तुम, फकीर किसी को देखें ना, गले में से गोल लोहे का रिंग डालेंगे, मुजावरा डालते वैसे डाले तो अल्लाह वाले वो देखो हमारे बच्चे क्या कर दिए। ये जेवर आप पहनने का औरत आ, औरत जेवर पहन के खूबसूरत होती, मर्द दाढ़ी छोड़ के खूबसूरत होता। हमें भी उनका देखा देख क्या करते हैं, वो कड़ा एक हाथ में अभी काका के पहनते ना बेटा, या एक बाली, अरे तू मर्द रहे, तुझे इसका जरूरत ही नहीं, ये बाला ये कड़े अभी वो क्या कि ब्रेसलेट चांदी इसो हमारे बच्चे पहनते। मर्द का मर्द होना ही खूबसूरत है, उन्हें नहीं पहना तो भी खूबसूरत, औरत चूंकि वो सब पहनी तो खूबसूरत लगती, इसलिए औरत को पहनो बोले सो, उसका देखा देखी नहीं, वो भी एक काल में बालियाँ ढंग ढटकती है अभी कहा कि जरा और भी जरा एडवांस दे तो अभी काका की लगा लेते नाफा में इधर करते उधर करते तो कहा कि इसकी इजाज़त नहीं है, ये सब शिर्क है और ये सब ऐसी चीज़ें हैं जो शरीयत इजाज़त नहीं देती, इसलिए बच्चों को सबसे पहले तौहीद क्या है समझाना चाहिए, शिर्क की कबाहत उससे उनको बताना चाहिए कि शिर्क क्या चीज़ होती है। इसीलिए लुकमान ने पहले यही कहा, तौहीद के बारे में उन्हें समझाया तौहीद क्या चीज़ होती है, जैसे मैं आपको बताता हूँ। देखिए तो पहली वसीयत बेटे को शिर्क से मना फरमाया, जिससे वादे होता है कि वालिदैन के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी औलाद को शिर्क से बचाए, बताएं बोले देखो ये खबर परस्ती शिर्क है, मज़ारों के पास जाना, खबरों के पास जाना और वो मन्नता नजरो नियास ये सब शिर्क है, अल्लाह ताला इसे कभी माफ़ नहीं करेगा, इन्नल्लाहा ला यग़फिरु अन युशरका बिह व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। तो लुकमान ने अपने बेटे से कहा, या बुनय, आए मेरे प्यारे बेटे, अपने बेटे से क्या करें, आए मेरे प्यारे बेटे, ला तुशरिक बिल्लाह, अल्लाह के साथ किसी को शरीक न कर, इन शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क बहुत बड़ा ज़ुल्म है, ज़ुल्म के कई हिस्से हैं, शिर्क बहुत बड़ा ज़ुल्म है, इसलिए कि जो कुछ अल्लाह के लिए करना है लोग जाकर गैरुल्लाह के सामने करते हैं, सजदे मस्जिद में करना जाकर दरगाह में करते हैं, दुआएं मस्जिद में करना जाकर खबर के सामने करते हैं, वहाँ जाकर तवाफ़ करते हैं, काबे का तवाफ़ करना जाकर कहाँ फिरते हैं,
درگے کے پاس خبر کے پاس جا کر گرتے ہیں، یہ شرک ظلم ہے. ان الشرک لظلم عظیم، ان الشرک لظلم عظیم. اس کے بعد دیکھیں، اس کے بعد مختصر قرآن کی آیت ہمارے سامنے ہے، اسی کی روشنی میں ہم بات کرتے ہیں تاکہ ہمارے وقت کے حساب سے ہماری بات پوری ہو جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ آگے چل کر کہتے ہیں وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ، ہم نے انسان کو تاکید کی. اگر آپ کے اندر ذرا آپ انٹلیکچل ہیں، سمجھتے ہیں، تو ذرا میں آپ کو سمجھاتا ہوں. دیکھیں کون کسے نصیحت کر رہے تھے، لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے تھے. پہلی نصیحت کس کے بارے میں بولے؟ شرک کے بارے میں. نہیں، شرک کے بارے میں، بیٹا شرک نہیں کرنا. اس کے بعد بولنے کا انداز بدل گیا، اب لقمان نہیں بولتے ہیں، اب اللہ بولتا ہے. ایسا کہیں کہ قرآن بدل لیا سو انداز؟ اس واسطے قرآن بدل لیا کہ کہیں بیٹا نہیں کہے بابا اپنے فائدے کے واسطے، اما بابا کو اچھا کرنا بابا کو بولتے ہیں. ایسا وہ ذہن بچے کے دماغ میں نہیں آنا، اس کے واسطے لقمان نہیں بولتے ہیں. ابو اب کون بولتا ہے؟ اللہ بولتا ہے. دیکھیں اسے بولتے ہیں قرآن کی لینگویج میں التفات خطاب. بیٹا ادھر، التفات خطاب یعنی بولتے بولتے بات کیا ہو جاتی، بدل جاتی. جیسے اللہ تعالیٰ ایک جگہ جہنم کا ذکر قرآن میں آتے رہتا، آتے آتے من ورائہ جہنم، پیچھے پلٹ کو دیکھو جہنم ہے، تو آدمی کو ایسا لگتا کہ اب جہنم اس کے پیچھے اب پیچھے آ گئی. یہ قرآن کا مزہ، اسے بولتے ہیں، اس کو بلاغہ بولتے ہیں. جو جیسے آپ انگلش میں لٹریچر پڑھتے ہیں، ایم اے بی اے لٹریچر، ویسے ہی عربی میں بھی کیا ہے؟ بلاغہ ہے. بلاغہ یعنی کلام کی تنسیق، یعنی عربی زبان جو گرامر کے حساب سے اس میں جو ٹیسٹ آتا ہے. جیسے اب بولے تمہیں بڑے اچھے دن بھی بات اچھے تمہیں تمہیں بھائی اچھے بولے تو کیا ہو اس میں؟ مور پاور. سب سے اچھے تمہیں اچھ کہتا ہوں. اسے عربی میں قرآن میں مثال نظر آتا، قرآن کی آیت، قرآن کی آیتیں ایسے ہیں. تو آگے لقمان علیہ السلام، لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا کہ اللہ تعالیٰ کہتا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ، ہم نے انسان کو تاکید کی. اب کون بول رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں. بِوَالِدَيْهِ، ہم نے انسان کو اس کے ماں باپ کے تعلق سے نصیحت کی. تو دیکھا آپ نے اللہ تعالیٰ کے حق کے ساتھ ماں باپ کی نصیحت کو اللہ نے ملایا، یعنی اللہ کے بعد سیکنڈ حق کس کا بن جاتا ہے؟ ماں باپ کا. کتنا بڑا مقام، ہاں کتنا بڑا مقام ہے. تو ہمیں بعض لوگ ادھر ادھر جا کر رہتے ہیں، جدہ میں، ریاض میں، ادھر ادھر، حجاں پہ حجاں، عمرے پہ عمرے کرتے رہتے، ادھر اماں بابا تڑپتے رہتے نہیں دوا کے واسطے بیماری میں، اماں بابا کو پوچھتا نہیں، لیکن حج عمرہ سب پابندی سے ہو جاتا رہتا. حج اور عمرہ اللہ کے واسطے، لیکن وہاں اللہ تک پہنچنا بولے تو پہلے کسے خوش کرنا؟ ماں باپ کو خوش کرنا. ماں باپ کو دنیا میں رلاتے بھی اللہ کو خوش کرتا ہوں، کعبۃ اللہ کے سامنے بیٹھا ہوں، یاج دعا کرتا ہوں، بولتا ہوں نہیں ہوں گا. پہلے الاب اوسط ابواب الجنہ، باب جنت کا درمیانی دروازہ، ہاں الجنت تحت اقدام الامہات، ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے. ماں باپ کو پہلے کیا کرنا؟ ایک دیکھیں، اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہم نے انسان کو اس کے ماں باپ کے متعلق نصیحت کی، توحید و عبادت الہی کے ساتھ والدین کے ساتھ اس نے سلوک بہت اہمیت ہے. اور اس کے بعد کہتے ہیں اس کی ماں نے حملت امہ وہنا علی وہن، اس کی ماں نے دکھ پر دکھ اٹھا کر اسے حمل میں رکھا. یعنی بچہ جیسے جیسے پیٹ میں بڑا ہوتا جاتا ہے، ماں کا بوجھ کیا ہو جاتا ہے؟ بڑھتے جاتا ہے. راتوں کو سو نہیں سکتی، کدھر رخ پل کو سوئے تو اب بچے کو تکلیف ہوں گا پیٹ میں، ایسا نہیں سو سکتی، ویسے نہیں سو سکتی. اس کے بعد اس کے کمر کا درد بڑھ جاتا، ماں کے کمر کا درد بڑھ جاتا، اور اس شروع کے ان کی اس وامٹنگ سے لے کر جب تک پیٹ میں بچہ ہے، نہ کوئی کھا سکتی، کیا کھانا کھاتے ڈاکٹر بولنا،
अंदर पेट में बच्चे को क्या तुम लास होगा। अल्लाह वज बोलता वहनन आला वहन, माँ ने दुख पर दुख उठाकर बेटे का बोझ उठाया। जैसे कहते हैं बच्चा जिस हिसाब से बढ़ता जाता है माँ बाप पर बोझ बढ़ता जाता है, जिससे औरत कमज़ोर से माँ कमज़ोर से कमज़ोर हो जाती है। तो माँ की मशक्क़त का अल्लाह ताला ने ज़िक्र किया तो इससे इशारा निकलता है कि माँ और बाप दोनों सामने हो तो पहले किसका आता है, माँ का। इसीलिए अल्लाह ताला ने पहले माँ का तो, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि बाप कोई चीज़ नहीं है। हालांकि बाप हमारे लिए सब कुछ करता है, हमारी पढ़ाई के लिए कर्जे मांगता है, लोगों के सामने जाके जलील होता है, बच्चे का फीस भरना भाई ज़रा कर तुम खर्च देंगे कि माँ तो जाती नहीं, ना कौन जाता, बाप जाता है। हाँ, पसीना बहा के बाहर से बाप आता है। बहरहाल दोनों का हक ज़्यादा है, लेकिन जैसे हदीस में बताया गया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए, पूछा कि माँ और बाप दोनों हैं, दोनों में से वो किसका हक ज़्यादा बनता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि उम्मक उम्मक उम्मक, तेरी माँ तेरी माँ तेरी माँ। चौथी मरतबा पूछा तो कहा कि तेरा बाप। तो लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि बाप की इंसल्ट करें बच्चों के सामने। अगर कोई माँ ऐसा करती है तो ये भी गलत हो जाता है। माँ हमेशा क्या करना, बच्चों के सामने बाप की इज्जत को बुलंद करके रखना। जिस दिन अगर माँ ऐसा बोलेगी बाबा पागल क्या भी मालूम नहीं बाबा को, बच्चे खेल लेंगे बाबा से, घर में क्या हो जाता है, दो ग्रुप हो जाते हैं, माँ बच्चे एक ग्रुप हो जाते, बाबा बेचारा अकेला हो जाता। तो ये बहुत बड़ी गलत है, इससे बहुत गलत नतीजे निकलते। ऐसा नहीं होना कि बाप, बहरहाल बाप होता है, बाप घर का मेन गेट है। अब ये मस्जिद से गेट निकाल रहा था गांव में तो कितने चोर आ जाएंगे घर में, वैसे ही बाप का भी मर्तबा है। तो अल्लाह तबारक तआला ने कहा कि माँ ने दुख पर दुख बोझ पर बोझ उठाकर उसे बर्दाश्त किया। वफिसालुहु फी आमैन, तो दूध पीने से लेकर हमल तक का टाइम 2 साल का, यानी जब माँ के पेट में बच्चा जब इस्तकरार पाता है वहाँ से दूध छोड़ने तक कितने महीने होते हैं, कितने साल होते हैं, 2 साल। अल्लाह, ये एक बच्चे के लिए एक माँ को कितने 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 टाइम तकलीफ उठाना पड़ता है, 2 साल 2 साल। तो कहते हैं उस आयत में ही बात बताई गई, देखिए अनिश्कुरोली वली वालिदे, अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि मेरा शुक्र करो और तुम्हारे माँ बाप का शुक्र करो। वह इलैयल मसीर, और मेरी ही तरफ तुमको वापस आना, अल्लाह ताला की तरफ वापस आना है। इस आयत में यही बताया गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोगों ने पूछा कि अल्लाह के नबी सबसे अफजल आमाल क्या है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि नमाज को उसके वक्त पर पढ़ना। और उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए, कहा कि अल्लाह के नबी मैं जिहाद पर जाना चाहता हूँ, मेरे माँ बाप को रोता छोड़ कर मैंने आया। अल्लाह के नबी से फरमाया कि नहीं, जाओ अपने माँ बाप को तुम क्या करो, खुश करो। तो माँ बाप की ये दौलत है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी माँ की खबर पर गए, बहुत देर तक रोते रहे रोते रहे। तो माँ बाप जिसको मिले हैं जिंदा हैं, उनकी खिदमत कर लें और उनके ज़रिए से जन्नत हासिल कर लें। इसलिए कि ये जन्नत है माँ बाप जिनके जाने के बाद आप कुछ नहीं कर सकते, हाथ मलते रह जाएंगे। बस ऐसा होगा कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है कि वो उम्रे के लिए जा रहे थे, अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह उमर के बेटे, तो रास्ते में एक बद्दू मिला, बद्दू के माने विलेज गांव वाला बस्ती वाला, मिल को बोला अरे तुम्हें उमर के बेटे, तुम्हारे अब्बा हमारे दोस्त नहीं, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर भी पहचानते थे कि नो हमारे अब्बा के साथी। फौरन क्या करें, अपना जो खला है जो पहनते वो ठाकुर से उनको दे दें, उसके बाद जिस ऊँट पर इन्हों सवार है वो ऊँट भी दे दें। हबी के कि पैसे भी दिए। तो साथ वाले लोग पूछे
अब्दुल्ला बिन उमर ने उन्होंने एक गांव वाले आदमी क्या कि थोड़ा दे डाले तो हो जाता था नहीं, ऊंट भी दे डाल को, कोट भी दे डाल को, तुम्हारा अमामा सब दे डाले ना। तो अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क्या बोले, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माँ बाप के दुनिया से चले जाने के बाद माँ बाप के लिए जो हम कर सकते हैं उनके दोस्तों के साथ अच्छा करना भी माँ बाप के साथ नहीं किया। माँ बाप चले जाने के बाद माँ बाप की जो फ्रेंड्स, इसमें एक लॉजिक एक पॉइंट मालूम होता है, क्या मालूम, माँ बाप अपनी जिंदगी में अच्छे दोस्तों के साथ बैठना, अगर अल्लाह न करे माँ बाप के दोस्त गलत थे तब उनको जाकर हमें क्या करना चाहिए, मरे बाप नहीं तो उन्होंने अच्छे दोस्त करे ना तो हमें क्या करेंगे उनको जाकर। अब अल्लाह ना करे उन्होंने ऐसे दोस्त छोड़े जो गलत हैं तो वैसे लोग हम क्या भी नहीं कर सकते। तो इसीलिए जैसे भाई इसके लिए बोलता हूँ जरा लोग ही कहा कि कौन से एक ही मस्जिद में जाकर जिंदगी भर बाद नमाज पढ़ते, मरे बाद बेटे आपको याद लगा दूंगा जनाजा शेख जरा जनाजा पढ़वा, नहीं तो हम ना लेकिन वहाँ जाते हाँ वो वहाँ मस्जिद में बड़ी मस्जिद में हाफिज का मस्जिद में वहाँ तुम्हें नमाज पढ़ता था, वहाँ के इमाम बोलते नहीं मैं पढ़ाऊंगा कोई भी नहीं पढ़ाना, ये सब भला के तुम्हें पहले से एक अच्छे मस्जिद में आपको पढ़ लेते तो जिंदगी भर हमेशा हाफिजा में जनाजा पढ़ा देते थे, तुम्हें वहाँ पढ़ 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 को मरे बाद नहीं आपको तुम नमाज पढ़ाना कि तुम्हारा जनाजा याद आना, समझ में आया। जिंदगी में हमें क्या करना, अच्छी मस्जिद तलाश कर लेना जहाँ हमारी जनाजा, अच्छे लोग हमना खबर में उतारना, हाँ अच्छे लोग अच्छा इमाम हमारे लिए जनाजा पढ़ाना। हाँ अगर इसी मस्जिद में आप जाते हैं जनाजा भी दो सेकंड में होता, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह क्या पढ़े मालूम, हाँ इतना सुपर फास्ट कैसा पढ़े जनाजा, आखिर में मिलता जो जनाजा भेजते खबर में जाता वो भी तुम्हें जनाजा बराबर नहीं पढ़े तो मालूम क्या हुआ, अच्छी मस्जिद में रहो वहाँ जाकर नमाज पढ़ो, मौत आए तो जनाजा मत जाए, ये सारी चीज़ें हम लोग देखते हैं। मैंने कहा ये दूसरी नसीहत थी माँ बाप के साथ। फिर नसीहत करते हुए लुकमान अपने बेटे से कहते हैं وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبُهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا। देखो लुकमान अपने बेटे से कहते हैं और अगर वो दोनों तुझ पर इस बात का दबाव डालें प्रेशर डालें कि तू मेरे साथ शिरक करे जिसका तुझे इल्म नहीं है तो तू उनका कहना मत मान, यानी अम्मा बाबा बेटे से बोलते क्या बात, तू दाढ़ी छोड़ कर बड़ा नेक हो गया, सुखी तेरे दादा दरगाह जाते थे मैं भी जाता हूँ तेरी अम्मी भी जाती तू क्या बड़ा आता नहीं सो, तू आना तू भी आना तेरे जोरू भी आना, तो क्या जाना सके हमें वो चल रहा होता ज़रूरी नहीं, कितने घराने में हमें देखते हैं अच्छी नेक बहू दीनदार बहू तौहीद परस बहू गलती से मुशरिका के घर में चल जाती बहू बनो, अब वो पूरा फैमिली पैक पड़म दरगाह जाता जाते जाते इसी पे पड़ को ले आता, इन्हें रोती पलाती नहीं हमारे घर में नहीं दरगाह हम सब जाते नहीं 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 हमारे घर में ऐसा होगा, ये किसका कसूर है बाबा, एक तौहीद परस बेटी को ले जाको मुश्रिक के घर में डाले सो बाबा अल्लाह के पास जवाब है नहीं जॉब अच्छा करते इतनी बड़ी साल सैलरी सर्टिफिकेट आते उसके ऐसे क्या करे बेटी को ले जाओ मुश्रिक के हवाले कर अल्लाह क्या وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا, अगर माँ बाप तुम पर ऐसा प्रेशर डाले क्या बाप भी बूढ़ा हो गए कि दाढ़ी साफ कर दो, अगर बाप बोलता है ज़रूरी नहीं, बाप अगर बोलता है तू नमाज पढ़ना को तेरा सेहत खराब हो जाता तू दाढ़ी रखना को लोहा रिश्ता देंगे बेटी देंगे नहीं ऐसे जरे बाप बोलते जरे बाप बेटा दाढ़ी रखा तो खुश हो जाते जरे बाप बेटा दाढ़ी रखे तो रोते, मेरा एक दोस्त था टर्की का अनस उन्हें बोला पहले दिन जब मैं दाढ़ी छोड़ा मेरे घर में सब रोने लगे, बोला ऐसा कि कोई हमेशा फिलहाल हमारा एक मुल्क है जहाँ हम लोग कम से कम दाढ़ी छोड़ सकते हैं तो कुरान ही कहता है, लेकिन
माँ बाप अगर तुम ना शरीक की तरफ ले जाते हैं उनकी बात नहीं मानो, लेकिन कुरान कहता है वसाहिबहुमा फिद दुनिया मारूफा, दुनिया के मामले में उनके साथ अच्छा करो, दुनिया के जो भी इश्यूज हैं अच्छा ऐसा नहीं करना है उन्होंने शरीक करते हैं हमारे बाप, अरे उन्होंने करते हैं ठीक है, लेकिन दुनिया के जो इश्यूज हैं उनकी देखभाल करना, उनकी तीमारदारी करना, उनकी खिदमत करना, उसमें क्या भी फर्क आने नहीं देना, हो सकता अल्लाह आज नहीं तो कल क्या करेगा उनको हिदायत दें, वही बात अल्लाह ताला कहते हैं। तो इसमें यही बात बताते हुए कहते हैं कि ऐसी बहुत सारी मिसालें हमारे पास मिलती हैं। अस्मा बिन्त अबी बकर रज़ी अल्लाहु अन्हा, उनकी माँ मक्के से आई मदीना, मक्के से मदीना आई, क्या की बेटी से क्या तुम्हें मिलेगा, तो मुशरिक थी, मुशरिका थी, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने पूछे अल्लाह के रसूल मेरी माँ मक्के से आई है, मैं क्या क्या उसके साथ कर सकती, बोला नहीं उसके साथ अच्छा करो, उसके साथ क्या करो अच्छा ही करो, हो सकता है उसका दिल बदल जाए। अल्लाह ताला फिर आगे कहते हैं वत्तबिअ सबील मन अनाब इलैया थुम्मा इलैया मर्जिउकुम फअनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून। उसके बाद एक बात अल्लाह ताला ने बड़ी ये बताई, देखिए या बुनैया इन्नहा تَكُ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِنْ خَرْدَلٍ فَتَكُنْ فِي صَخْرَةٍ أَوْ فِي السَّمَاوَاتِ أَوْ فِي الْأَرْضِ يَأْتِ بِهَا اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ لَطِيفٌ خَبِيرٌ। देखिए अल्लाह ताला क्या बोलते हैं, लुकमान अलैहिस्सलाम, लुकमान अपने बेटे की नसीहत जो कर रहे हैं क्या कर रहे हैं, आदमी को ये होना चाहिए कि अल्लाह मुझे देख रहा है, ये बहुत बड़ी चीज है कि बच्चे बच्चे के अंदर ये ख्याल होना चाहिए कि मैं अंडर द रडार, जिसे बोलते नहीं कैमरा लगा निकल क्या निकल, यू आर अंडर द हाँ सेम एम ए, ऐसे आप क्या समझे आप होल लाइफ आप किसके अंडर में ही, ऊपर वाले के कैमरे के अंडर, हमें हमारा क्या धोखा हमारा क्या भी पाप करना है वो देखते हैं, वो देखते हैं ऊपर देखते हैं, अरे बाबा ये सब भी अब ये कैमरा खराब हो जा सकता है, कभी बहुत सारे कैमरे खराब, लेकिन वो कैमरा खराब होता नहीं, वो हकीम और खबीर का कैमरा है, हय्यल कय्यूम का कैमरा है, वो तो चलता है। आपके दिल में हमेशा ये तसव्वुर है मैं एवरी मोमेंट बलहदा बलहदा मैं किसके रडार के नीचे हूँ, अल्लाह के रडार, इसके वहां से बचने का कोई चांस नहीं, इसलिए कि जमीन अल्लाह की। अच्छा विटनेस की हमारे हाथा पावाच विटनेस, ये सब अल्लाह इनको जबान दे डालेगा, हाथा पामा बोलेंगे क्या क्या करें क्या हम सब, तो वही बात कहते हैं कि प्यारे बेटे देखिए क्या बेटे, अगर कोई चीज तुम्हें क्या भी करो रागी के दाने के बराबर हो और कोई भी बुराई या नेकी आप वो रागी के दाने के बराबर हो, चट्टान में हो या आसमान या जमीन में हो, अल्लाह ताला उसे जरूर लाएगा हशर के दिन, तुम्हें रत्ती करो हत्ती करो, वो चट्टानों में रहो पहाड़ों में रहो, अल्लाह उसे क्या करेगा लाएगा। कि बा अब्दुल करीम तू करे ना ऐसा क्या अल्लाह इन्हें भूल जाता करो, इसे मालूम नहीं अल्लाह उसे बोला था तुम्हें अच्छा करे रहेंगे बुरा रहेंगे, रत्ती चीज भी अल्लाह ताला लाएगा जिसे अल्लाह कहते हैं। अल्लाह ताला बड़ा बारीक बीन और खबरदार है, अल्लाह ताला से कोई बात नहीं छुप चुकी, अच्छे अमल की सजा बुरी अमल की सजा, जैसे कहते हैं अल्लाह के पास एक तराजू है अल्लाह मीज़ान, उस तराजू में तोलेंगे अच्छा और बुरे सारी चीज़ों को आएंगे, जैसे हदीस में आता है अल्लाह तबारक ताला कहते हैं एक बात उन्होंने कहा कि हदीस में भी कहा कि अगर तुम में से कोई आदमी एक ऐसे पत्थर में चले जाए जिसका कोई दरवाज़ा खिड़की नहीं, स्टोन में घुसकर कोई बुराई करता है उसे कोई दरवाज़ा और खिड़की नहीं है, तो अल्लाह ताला कल क़ियामत में लोगों के सामने जाहिर करेगा कि इसने ये काम किया था। तो सारी आयत का खुलासा ये है कि हमेशा आपके दिलो दिमाग में रहे कि मैं अल्लाह की निगरानी में हूँ,
اللہ تعالیٰ لطیف اور باریک بھی, ہر ہر چیز کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ خبر رکھتا ہے. تو اور بھی کچھ آیتیں لقمان علیہ السلام کی ہمارے ساتھ ہیں, انشاءاللہ کل اس کو ہم مکمل کرتے ہیں. کتنی باتیں ہوئیں آج, آج کتنی باتیں پڑھیں لقمان علیہ السلام نے؟ تین چار, کیا جواب؟ پہلے تو توحید کے بارے میں تھا نہیں, دوسرا ماں باپ کے بارے میں تھا, اور تیسرا دوسرا ماں باپ کے بارے میں تھا, اور یہ ماں باپ کی بات کہاں ماننی ہے کہاں نہیں ماننی یہ بھی ہم نے کہا. اور ایک چیز جو ہم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا خوف, اس بات کا احساس مجھے ہونا چاہیے کہ میری کوئی رتی برابر نیکی, میری کوئی رتی برابر برائی اللہ سے مخفی نہیں ہے, اللہ سے چھپ کو نہیں ہے. یہ سب حشر میں اللہ تعالیٰ میرے سامنے لا کر رکھ دیں گے. یہ ہمارا دھوکہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی دیکھ نہیں رہا ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھتا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ وکفا باللہ حسیبا, اللہ حساب لینے کے لیے کافی, اللہ تعالیٰ ہم سب کا حساب لے گا, اللہ تعالیٰ ہمارا آسان حساب لے. کچھ اچھی اچھی باتیں ہیں, آپ اپنے دوستوں کو کل لا لیں, انشاءاللہ اس کو مکمل کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عافیت میں رکھے, امن میں رکھے, امان میں رکھے, صحیح عقیدے پر قائم و دائم رکھے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.